हिरेन भाई अने मित्रों आपणे गुजराती में ज वात करवानी छे के अंग्रेजी के हिंदी बट यू हैव अ पेपर इन इंग्लिश ऑल्सो नो यू हैव वन पेपर इन इंग्लिश एंड एवरीबडी हैज टू पास दैट ऑल्सो एंड इंग्लिश इज अ लैंग्वेज एवरीबडी नीड्स टू सर्टली नो वाई शुड वन नीड टू नो इंग्लिश इज बिकॉज world's 90% literature is in that language. You get whole lot of literature in that language which is not available in Gujarati, Hindi or many other languages. And for this country, it is still the lingua franca. We still connect with people of other states. So I'm just saying this for the sake of emphasizing on the fact that you all must consider English as also as one of the tools of communication, one of the normal tools of communication. And I'm saying this because, see, I started my first government job 47 years back. None of you are 47 years as well. I became assistant director, quality control as an engineer. And I went around number of factories across the country doing quality control. So today you are in Tamil Nadu, tomorrow you are in Karnataka, the day after you are in Bengal, and there is no one language. In those years, 47 years back, people did not know Hindi except in the northern belt. In the southern states, nobody knew Hindi. But people knew English better than what they know today. So I thought that I'll talk to you and check how many of you follow English altogether. How many of you, can you raise your hands, how many you follow English comfortably? Ah, quite a few, quite a few. Good. And how many of you are, everybody is a Gujarati otherwise? Gujarati is the mother tongue, everybody I suppose. How many of you talk in Hindi normally? Can you raise hands? Some people, quite a few talk in Hindi also. So Hindi also is now. When I came to Gujarat, it was 1979, and my first posting was as a supernumerary assistant collector in Rajkot. Saurashtra at that time was still untouched by most of the, you know, cultural interfaces of the rest of the country. Nothing? Yes. Hello? Hello? तो 1979 में सौराष्ट्र वॉज अ वेरी चेस्ट काठियावाड़ी एरिया एटले एमां हिंदी पण कोई ने बोलवानुं आवडतुं नहोतुं अने आपणे हिंदी में बोलीए एटले अमने लागे कि हाँ भाई आ कहीं मळेलो माणस छे एटले हिंदी में बोलवानुं ए एकलो ए पण एक विशिष्टता कहेवाय अने एम लागे कि कोई बहारथी आया छे बहार गामथी आया छे ए जमानामां तो एवुं हतुं અત્યારે મિસ્ટર બાગોડા ઇઝ વેરિંગ અ જેકેટ વી કોલ ઇટ અ જેકેટ લોકો એને કોટ કહે તો અમે આઈએએસ એકેડમીમાં મસૂરીમાં અમારે આ જેકેટ અને ટાઈ પહેરવાનું કમ્પલસરી એટલે હું રાજકોટ આવ્યો એટલે શિયાળુ થાય એટલે શિયાળુ એટલે આપણને એમ લાગે કે નવેમ્બર આવી ગયું એટલે હવે શિયાળું છે ભલે ઠંડી હોય કે ના હોય એટલે આપણે જેકેટને ટાઈ પહેરી લેવાની હવે ત્યાં બધા પૂછે મને 1979માં કે ભાઈ તમે વકીલ છો હું કહું ના ભાઈ તો પછી આ બધું શું કામ પહેરેલો છો પછી એમ પણ કે તમે શું કરો છો કોઈને ખબર નહીં કે આઈએએસ શું હોય છે એ જમાનામાં રાજકોટમાં લોકો બહુ ઓછો જાણે કે આઈએએસ શું કે આઈએએસ વળી શું મેં કીધું આ સરકારી નોકરી છે એ હું કરવા આવેલો છું અને નાનો કલેક્ટર છું અત્યારે કે નાનો કલેક્ટર કે તમને કેટલું મળે કીધું ભાઈ અત્યારે તો અમને 2500 રૂપિયા મળે છે કે તમે તમારા ગામમાં પાનનો ગલ્લો કરી લીધો હોત તો હવે એમને આ ના સમજાય કે 2500 કિલોમીટરથી તમે 2500 રૂપિયા કમાવા શું કામ અહીંયા આવેલા કેમ કે કાઠિયાવાડમાં એ જમાનામાં પરિવાર સાથે રહેવાનું અને કાઠિયાવાડમાં જ નહીં ગુજરાતના લોકોમાં મેં ખાસ જોયું છે હમણાં હું
जाइडस हॉस्पिटल में गयो तो मारे एक डॉक्टर कोटेचा कोटेचा एटले मने लाग्यु के काठियावाड़ना छे एटले मैं कीधु के तमे अहींया शुं काम के मैं जामनगर थी एमबीबीएस करियो पीजी अने पछी फेलोशिप हमने दिल्ली थी अने पछी गंगाराम हॉस्पिटल अने पछी त्रण वर्ष मेदांता कीधु तमे त्रण वर्ष गंगाराम अने मेदांता जेवी जग्याओं में रहीने मेदांता टुडे इज वन ऑफ द स्टेट ऑफ द आर्ट काइंड ऑफ एन इंस्टिट्यूशन फॉर मेडिकल प्रोफेशन अने एना एमा जे रही रही चूक्या होय तो नेचुरली ही विल हैव अ वेरी ब्राइट करियर पण के हूँ फेमिली ना हिसाबे गुजरात पाछो आवी गयो हवे दिस इज समथिंग विच विल नेवर बी सीन हूँ आजे उत्तर प्रदेश रहो मूल माय एजुकेशन इन उत्तर प्रदेश आई एम ग्रेजुएट पोस्ट ग्रेजुएट फ्रॉम बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी पछी दिल्ली जता रहा आ क्वालिटी कंट्रोल ना जॉब ना हिसाबे एटले उत्तर प्रदेश छोड़ी दीधो पछी 72 थी आपणे दिल्ली ना छीए पण 78 में गुजरात आवी गयो एटले 78 थी हूँ गुजरात थी छु तो अमाने एवं कशु नहीं तमारे फेमिली जया करे ज्यां धंधो मळे त्यां धंधो ए नौकरियात ए सिवायनुं आपणने कशु आवडतुं ज नथी तमे अमने कह्युं के भाई तू आ दुकान लईने बेही जा तो 5-15 महिनामां बधुं गुमावीने पाछुं आवी जशुं एटले आपणने दुकान ચલાવવાનું ના આવડે અને તમારે ત્યાં શું છે કે હરતા ફરતા દુકાનો ચલાવવાનું ધંધો કરવાનું એમ્પ્લોયર તરીકે બનવાનું એ બહુ સહેલું તમારે હું જોઉં છું ગુજરાતમાં છોકરાઓ યુવાન થાય એટલે કંઈ બહુ વિચાર ના કરે કે શું કરવું છે પછી ગમે તે એક ધંધો લઈને બેસે એમાં ઇનોવેશન કરે ઇનોવેશન પછી એ ધંધો વિકસે અને મોટા થઈ જાય અમારા ઘણા હું આઈટીથી વધારે સંકળાયેલો રહ્યો છું છેલ્લા 4 વર્ષ જોબમાં તો આઈટીમાં મેં યંગ એન્ટરપ્રિનર્સ ઘણા જોયા લાગે છે કે 2 દિવસ પહેલાં અહીંયા જ આ જ સ્ટેજ ઉપર જેમિન શાહનું અમારા રીટા તેવટિયાએ સમાન કરેલું બીજાઓનું કરેલું સો એટ અ યંગ એજ હી ઇઝ બીકમ બિગ તો એની વાત એટલા માટે કરું છું કે આજે તમે લોકો જે અહીંયા બેઠા છો એ સરકારી નોકરીમાં જોડાવા માટે કયા કારણોસર પ્રેરાયા ગુજરાતમાં આ પ્રેરણા મળે તો એક થોડુંક નવાઈની વાત છે નવાઈ એટલે કે અહીંયા છોકરાઓને બીજા કામ કરવાનો એટલું અશક્ય નથી હોતું એટલે 2 વાત છે થોડું ઘણું મને જે કોઈ ઊભા થઈને 5-7 આપમાંથી કહો મને કે સરકારી નોકરી કરવાનું કેમ નક્કી કર્યું કહી શકો આપકો પ્લીઝ છોડામાં આ બંનેમાંથી કોઈ પણ ખરા બતાવો ને આપે નક્કી કર્યું ને આપના પરિવારમાં શું કરે બધા બિઝનેસમાં છે તમે કોને જોયું સરકારી નોકરીમાં હા કઈ જોબ ઉપર અચ્છા હા હા એટલે નોકરી જ છે એટલે તમને એમ પ્રેરણા મળી કે આપણે એમાં ટ્રાય કરીએ કોઈ બીજા ભાઈ કોઈ બોલો આમાંથી હા આપ બોલો મમ્મી પપ્પા શું કરે અચ્છા તો આપે કોઈને જોયેલું ડીવાયએસઓ છે સરસ ઓકે ઓર કોઈ વોટ ડુ પીપલ ડુ ઇન યોર ફેમિલી યોર પેરેન્ટ્સ હી ઇઝ એન એન્જિનિયર વિથ અ પ્રાઇવેટ કંપની ઓર ગવર્મેન્ટ with L&T. Okay, so you come from a family of professionals and so you thought that you should be able to be a role model for other girls. What have you studied until
BBA. And what kind of job are you looking for? So what competition are you appearing for? GPSC, everybody is appearing for GPSC Civil Service? Okay. Everybody is appearing for GPSC Civil Service. So what did you see in Civil Service? Have you seen anybody of GPSC Civil Service? Okay. Secured job for women. Chalo, wonderful, great. Somebody else? I'd love to get your reaction. Sam, please. Karo chho tyare. Postman tarike. Ha. Kothi compound. Hmm. DDO hato Vadodara. Bahut ghana varsho pehla. 1983 ma. Great, that's a very good answer. Good. Okay. Now, why I like this answer more is because of two reasons. One is that he has given honestly a very realistic answer, which anybody in an interview would appreciate more, because he's got a role model. I was going to talk to you about role models. Everybody has to have a role model which will drive him, which will develop the motivation in him. And will also give you logic and reason for pursuing this kind of job attempt or whatever. ठीक है बैठिए आप और कोई बताओ. Somebody else from this side. आप हाँ tell me. IT field में. हाँ हाँ. IT માં શું કરો છો? સોફ્ટવેર ડેવલપ. હા, મોબાઈલ એપ્લિકેશન્સ, વેબ એપ્લિકેશન્સ. ઓકે. સો યુ લુકિંગ એટ, સો ડુ યુ હેવ એની રોલ મોડલ? હેવ યુ સીન એનીબડી from the government who has appealed to you as one whom you would like to emulate? Koi eva jemne tame anusaran jemnu karvanu ichcho, eva koi ne olko? Koi che role model? Najik thi koi ne joela che? Koi ne? Okay. તો તમારું આ ડિસિશન કે તમારે સરકારી નોકરીમાં જવું છે એકદમ પાકું છે, 100%. તમારે કોઈ બીજો વિચાર નથી. એવું નહીં કે આ નોકરી મળે તો સારું, નહીં તો આઈટીમાં તો છું જ, એમ નહીં ને? જવું તો છે જ, પણ મને જવું જ છે અને હું આ લીધા વગર નહીં છોડું. એ બેમાં ફેર છે. એટલે દેટ ઇઝ અનાધર પોઈન્ટ દેટ આઈ વોન્ટેડ ટુ મેક. વન વોઝ રોલ મોડલ, સેકન્ડ વોઝ ધીસ. આઈ વિલ કમ ટુ ધીસ ઇન અ વાઇલ. આપ બોલીએ, આપ આપકો બોલ રહા. હા, મોર્નિંગ. You are a practicing CA. Okay.
Now, if you have CA, you can certainly do GPSC also. Anybody who is passed out from CA competition would have no problem. So you just want to do it for the sake of showing to people and proving to people that you can do it, but you are not certain that you will do this job. Okay. And I see that they are actually very demotivated people. They feel that it's not possible to help anyone. So that each job and each practice, I want to clear it. So you want to clear it and demonstrate to people that it's possible to do it. And that so others also should do it. But you will not most probably join it because it's not a great job to be in sales tax or GST or whatever. I don't want to do it as a job field. I want to do something. Okay. Okay, so yours is a different matter altogether. How about you? Aap bataiye, aapko bol raha hu, don't look back. Are you a candidate? Yes. Haan, toh bolo. Kem ama join thava bago jo? તો તમને કેમ લાગ્યું કે આ ફક્ત સરકારી નોકરીમાં જ થાય અને કોઈ બીજી પર્સ્યુટમાં ના હોય? કેમ મળે છે? પહેલામાં શેઠિયાના કામ કરે છે, આમાં જનતાના કામ કરે છે, એટલા માટે સન્માન મળે છે. અને દેટ ઇઝ ધ ક્રક્સ ઓફ ધ મેટર. આજે હા પ્લીઝ. એન્જિનિયરિંગ ક્યાંથી? અચ્છા. હા. આરટીઆઈ સિવાય નહીં થાય. પણ કેમ આરટીઆઈ કરવું પડ્યું? એટલે આ મામલતદાર વગેરે તમારું કામ સીધું સીધું નહીં કરે? એટલે કમ્પ્લેન્ટ ના આધારે જ કામ થાય છે? માગુડાજી જરાક ધ્યાન રાખજો. હા, કમ્પ્લેન્ટ વગર હિન્દુસ્તાનમાં કામ ના થાય એમ? એવું નથી. પણ હું સમજુ છું આપનું કહેવાનું છે કે જે તમે સરકારી અધિકારી થાઓ તો આવી પરિસ્થિતિ ઊભી ના થવા દો. હા, અને લોકો સુધી પહોંચવાનું, એમનું કામ કરવાનું એ પ્રયાસ કરશો એ ખૂબ સરાહનીય છે. આપની પ્રેરણા.
हाँ सरस, आपने प्रेरणा सरस, आप कैसे हो? क्या हाँ पुलिस ऑफिसर क्या એટલે કઈ સર્વિસ માંથી છે? ચાલો ઠીક છે, હા ક્રાઇમ બ્રાન્ચમાં, અહીંયા અમદાવાદ ક્રાઇમ બ્રાન્ચમાં. હા હા હું જ્યારે એન્જિનિયરિંગ કરતો હતો ફોર્થ સેમમાં ઓડિટર હતો. હમ મારા પપ્પાએ કીધું દાદા કે કઈ નહીં, ઓહો જીવનમાં તો ક્યારે આગળ. હમ હમ આખી ચેલેન્જ ઉપર ચેલેન્જ આપી કે નાઉ કરીને બતાવી. બહુ સરસ, એના માટે પોલીસની એક્ઝામ આપી મેં એ પાસ કરી, ફિઝિકલમાં ફેલ બોડી વધારે. વેરી ક્યુટ. હા કેમ ફિઝિકલમાં ફેલ થાવ છો? વધારે છે કે ઓછું છે? શું ખૂટે છે કે દોડવાનો? પણ તમે ફેટિક વેટિક પહેરીને આવ્યા છો એટલે લાગે છે કે તમે પ્રયાસરત છો, અત્યારે દોડીને આવ્યા છો. ચાલુ છે, ગુડ. ગુડ, ખૂબ આપણી વાત પ્રેરણાદાયક છે. એક તો એટલા માટે તુલસીદાસને એમની વાઈફે ખખડાયું એટલે પછી આ રામાયણની રચના થઈ ગઈ. તો તમે પપ્પા તમારા ખખડાયું અને પછી જે છે તમને જે પ્રેરણા મળી છે એટલે તમને તમે જે ચેલેન્જ લીધું છે એ બહુ મહત્ત્વની વાત છે. એટલે તમારું મોટિવેશન અંગેનો એક બહુ જ કેન્દ્રીય મુદ્દો છે, સારી વાત છે. અને એમાં તમે પ્રયાસરત છો. અને ત્રીજું કે તમે પપ્પાના ડિપાર્ટમેન્ટમાં તમે રોલ મોડલ્સને જોયા કરો છો અને એમના જેવા થવાનું એ તમને પ્રેરણા મળે છે, ખૂબ સારી વાત છે. બીજા કોઈ એનીબડી વોન્ટિંગ ટુ સ્પીક અપ? હા બોલો. હા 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 એ પણ કે સારા છોકરાના બાળકને એડમિશન લેવું જોઈએ.
ના ના હા એટલે આપની પ્રેરણાનો સ્ત્રોત મને ખબર પડી. અને બીજી વાત હા બેસી જાઓ. બીજી વાત એ છે કે આપણું જ્યારે ઇન્ટરવ્યૂ થશે તો એક મેમ્બર બાજુમાં બેસીને આપને જોયા કરશે. એ કહેશે કે આપ કોઈ લીડરશિપ રોલ માટે વધુ યોગ્ય છો. કેમ? કેમ કે આપે મોટે ભાગની વાત બીજાઓને જોઈને બધાને એમને એડ્રેસ કરી, એટલે તમે ગમે ત્યાં ઊભા હો તો તમે લીડરના રોલમાં સ્વયંભૂ આવી જાઓ છો. કલેક્ટરના છોકરાને માટે ટાઈમ બદલાય એવું શક્ય નથી. હું ખેડા જિલ્લાનો કલેક્ટર રહ્યો 3-4 વર્ષ સુધી. ખેડા તમને ખબર છે કે ગામડું છે, એટલે કલેક્ટરનું હેડક્વાર્ટર પહેલાં ખેડા હતું અને આણંદને નડિયાદ બંને વિભાગ એ સૌથી મોટી ડિસ્ટ્રિક્ટ હતી. વીરપુર લુણાવાડાથી માંડીને ખંભાત સુધી 150 કિલોમીટર એની લંબાઈ. અને કલેક્ટર રહે ખેડામાં. ખેડા એક ગામડું જ્યાં કોઈ સ્કૂલ નહીં. મારો બાબો એણે શરૂઆત કરી જ્યારે ભણવાની, તો એ પેલા મહુદા મહેમદાવાદમાં એક બેન કોઈ અંગ્રેજી સ્કૂલ ચલાવતા હતા. એટલે એ જમાનામાં અમારી પાસે એક બે ગાડીઓ જ હતી, એટલે અમારી ગાડીથી જઈ શકે એવી શક્યતા નહોતી. અને મારી પાસે કોઈ મારી પર્સનલ ગાડી નહોતી. મેં પહેલી ગાડી Maruti 800 ત્યાં કલેક્ટર તરીકે લીધી. ત્યારે એક પટ્ટાવાળો ખરો, પણ એ બસમાં જાય સ્કૂલે જાય. એ પછી હાઈસ્કૂલમાંથી જ્યારે એમની પઢાઈ પૂર્ણ થઈ ત્યારે નડિયાદમાં સેન્ટેન્સમાં એમને એડમિટ કરાયું. કોઈ મારી પાસે નહોતા આવ્યા કે સાહેબ તમારા છોકરાને એડમિશન આપવું છે, એવું કશું કોઈએ નથી કીધું. અને ખેડા નડિયાદ દરરોજે બાબો જાય, એ પટ્ટાવાળા સાથે સવારમાં બસમાં જાય. પછી સાંજે મામલતદાર ઓફિસમાં આવી જાય અને રાહ જુએ કે કોઈ ગાડી પાછી આવતી હોય ખેડા, તો એ ગાડીમાં DSOની ગાડી કે ગમે તે એક જીપ કોઈની આવે તો એમાં આવે. એટલે આ કારણો તો એટલા સાચા નથી. દરેક જગ્યાએ તમને કોઈ ટ્રસ્ટી ના આવે, તમે કલેક્ટર થઈ ગયા અને પછી ટ્રસ્ટી ના આવે અને તમે પણ એમને કહો કે સાહેબ મારું તો 7 વાગે ના ચાલે, 10 વાગે 11 વાગે મારો છોકરો ઉઠે છે એટલે 11 વાગ્યાથી ચાલુ કરો, અને એ પછી ના પાડે તો તમને થોડુંક નિરાશા થશે. અને એવી નિરાશા થવાની પૂરેપૂરી શક્યતા છે. કેમ કે કલેક્ટરનું મતલબ એ નથી હોતું, પણ કેટલાક ભાઈઓ બહેનો અહીંયા જે પહેલાં વાત કરી કે સરકારી આ નોકરી જે છે એમાં પબ્લિક ઇન્ટરફેસ હોય છે, તમે લોકો માટે કામ કરો છો અને એ લોકો માટે કામ કરવાનું એના માટે જ તમને મોભો મળે છે ને. તમને મોભો એટલા માટે મળે છે કે તમે લોકોને માટે સહાયરૂપ થાઓ છો. તમે સહાયરૂપ ના થાઓ, લોકોને ત્રાસ આપતા થઈ જાઓ, પછી જુઓ કેટલી તમારી કેટલી પ્રતિષ્ઠા ત્યાં રહે છે એ જગ્યામાં. લોકો તમને ઉચકીને ફેંકી દેશે એ પણ એટલું જ પાક્કું છે. હા આપ બોલો પ્લીઝ. શેખ નાસિર. ઓકે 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 બટ વાય ડુ યુ વોન્ટ ટુ નો દેટ? એના માટે તો હિરેનભાઈ છે ને લક્ષ્ય એકેડમી જે છે બધાને પ્રેરિત કર્યા કરે છે. અને કે માંથી બધા અચ્છા
लोगों ने बोला उठ के कि हमें क्यों बनना है, पहला रीजन उनका ये था कि सोसाइटी के लिए कुछ करना है, और दूसरा रीजन ये था कि खुद की आइडेंटिटी बनानी है। करेक्ट। तो मेरा सवाल आपसे, मैं कुछ बोलना नहीं। हाँ बोलिए बोलिए। सिर्फ सरकारी नौकरी से सोसाइटी के लिए कुछ कर सकते हैं? नहीं, आपका सवाल बहुत उचित है और आपकी बात सही भी है। खाली सरकारी नौकरी से नहीं कर सकते सबके लिए कुछ, लेकिन इतना मैं आपको ज़रूर कह सकता हूं कि अपने पैरों पर खड़े होकर अगर समाज के लिए कुछ करना चाहें तो वो 100 गुना कठिन है, क्योंकि उसमें आपको, जब आप अपने पैरों पर खड़े होकर, पहली बात तो आप अपनी आइडेंटिटी बनाने की कोशिश करेंगे तो आपका वजूद बहुत छोटा सा होता है, और सरकारी नौकरी में जो आपको सत्ता मिलती है, रिकग्निशन और जो पावर्स मिलती है, वो उससे जितनी जल्दी और जितना असरकारक तौर से आप समाज के लिए काम कर सकते हैं। आज देखिए, मैं 42 साल IAS में रहा और उसके बाद मैंने एक वॉलंटरी ट्रस्ट बनाया है जिसको कहते हैं राइज। राइज का मतलब है रिमूविंग इग्नोरेंस फॉर सोशल एम्पावरमेंट। लक्ष्य अकेडमी हमारे साथ उसमें पार्टनर भी है, वो हमको बिना मूल्य सेवा, और हमारा जो पर्पस है वो ये है कि हम जो गांव के लोग हैं उनको इंटरनेट तक पहुंचाएं। मैं जब IT का पूरे गुजरात का वहीवट करता था तो मुझे ऐसा लगा कि जनता जो है हिंदुस्तान के 130 करोड़ लोग, वो दो भाग में बैठ जाइए, वो दो भाग में डिवाइड हो रहे हैं, एक जिनको इंटरनेट मिलता है और दूसरे जिनको इंटरनेट नहीं मिलता। और फिर मैंने ये सोचा कि इंटरनेट जो है दैट इज़ अ रिसोर्स फॉर नॉलेज एंड इन्फॉर्मेशन बोथ, और आप अगर एक बहुत बड़े भाग को नॉलेज और इन्फॉर्मेशन के इतने महत्वपूर्ण सोर्स से दूर रखेंगे और या उनको ये अवेलेबल नहीं होगा तो हम एक डिवाइडेड सोसाइटी क्रिएट कर रहे हैं जिसमें एक नेट एक्सेस लोग हैं और दूसरे जो जिनको नेट की एक्सेस नहीं है। तो इंटरनेट की एक्सेस एज अ ह्यूमन राइट, एज अ पब्लिक राइट, उस मुद्दे को लेके मैंने ये खड़ा किया, और उसका जो उसके एज ए कॉरोलरी टू दैट वी ऑल्सो आर ट्राइंग के गांव के जो अनएम्प्लॉयड यूथ हैं उनको प्रेरणा मिले ये नौकरियों में आने की। अब वो हिरेन का अनुभव है हमारे साथ, राजचूड़ा गांव में हम लोगों ने आसपास के 8-10 गांव में बहुत प्रयास किया। हमने कहा हम आपको फ्री यहाँ पर कोचिंग देंगे, ट्रेनिंग देंगे, गरीब लोग हैं उनको। इनके साथ हमारी एक वो भी हुई समझौती कि उनको हम कॉस्ट बेसिस पे ही खाली यही इसी तरह की तैयारी वगैरह कराएंगे, लेकिन वो लोग नहीं आए। सो कहने का मतलब यह है कि इंस्पाइट ऑफ हैविंग बीन इन द IAS फॉर सच अ लॉन्ग टाइम, जब मैं अपने पैरों पे खड़ा होकर कुछ काम करना जा रहा हूँ तो मुझे लगता है कि ये काम बहुत कठिन है। और जब मैंने 35-37 साल सरकार में एज ए कलेक्टर, मैंने बहुत मुझे बहुत सेल्फ सेटिस्फेक्शन मिला है खेड़ा जिले में काम करने का, वडोदरा में DDO की तरह से काम करने का, या लेबर कमिश्नर में था मैं, या किसी भी जगह में रहा हूँ, समाज कल्याण विभाग का सचिव रहा, इन सब में प्लानिंग में और पोर्ट ट्रांसपोर्ट प्रोहिबिशन ये सब डिपार्टमेंट्स मैंने हेड किए हैं, इनमें काम करने का जो संतोष था वो डिफरेंट था। और वो संतोष जो है वो बहुत बड़ी बूढ़ी होती है। एक इंसान जो 35-37 साल काम करता है IAS में या GAS में, उसको जो अनुभव मिलते हैं, जो सेटिस्फेक्शन मिलता है, वो एक अब देखिए आप अगर जो अपने पैरों पर खड़े होकर कर रहे हैं समाज के लिए, वो क्या कहलाएंगे? NGOs कहलाएंगे। वो NGOs हैं, उसके अलावा तो सब अपने लिए काम करते हैं या अपने मालिक के लिए काम करते हैं। कुछ प्रोफेशनल्स होते हैं, डॉक्टर्स वगैरह होते हैं जो करते हैं काम दूसरों के लिए, लेकिन उसका जब पैसा मिलता है तो करते हैं। तो इस तरह से देखा जाए तो जो वॉलंटरी ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनका दायरा बहुत बड़ा होना संभव नहीं होता। जो एक सरकार के अधिकारी की तरह से आप ये पूरे जामनगर का डिप्टी कलेक्टर का काम जब करेंगे तो बहुत लोगों का काम कर सकते हैं, बहुत लोगों को फ़ायदा दे सकते हैं, तो वो एक अलग बात होती है। और जब आप एक सरकार की एक सत्ता के साथ ये काम करते हैं तो वो करना संभव भी होता है। आप एक वॉलंटरी पर्सन की तरह से जाएंगे तो वो काम करना उतना संभव नहीं होता, ना लेने वाले हैं ना करने देने वाले हैं, बहुत से रोड़े सरकार रास्ते में आते हैं। तो इसलिए इसका अपना महत्व है। अब मैं
इतनी पहली बात तो आप सब लोगों की बातें सुन के मुझे बहुत खुशी हुई है. आई एम वेरी हैप्पी टू हैव इंटरेक्टेड विद यू. आई वुड हैव लाइक टू इंटरेक्ट विद मोर पीपल. मे बी सम टाइम व्हेन योर ग्रुप गेट्स कॉन्स्टिट्यूटेड आई कैन कम एंड रिक्वेस्ट हिरेन टू लेट मी इंटरेक्ट विद सम ऑफ यू इवन मोर. तो कुछ मुझे ऐसे लगे जिनमें कि अभी एम्बीवेलेंस है. एम्बीवेलेंस माने कि हम ये भी कर लें वो भी कर लें, और कुछ में जो है मोटिवेशन, जो प्रेरणा का जो प्रेरणा की जो फ्लेम होनी चाहिए उसमें थोड़ा सा कमी है, जिसे कहते हैं फायर इन द बेली. तो इसमें जो लोग आए हैं यहाँ पे ये करने, पहली बात तो उनको ये समझ में आना चाहिए कि क्यों आए हैं. जो मैंने अभी बात करी कि अगर आपको एक थोड़ा विराट रूप रखना है अपना, तो सीए होके आप अपना काम कर सकते हैं बहुत अच्छा, आप डॉक्टर होके भी काम अच्छा कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे आपका स्वरूप विराट होगा थोड़ा. यू वुड हैव अ लार्जर पर्सनालिटी बिकॉज यू वुड बी डीलिंग विद अ वेरी लार्ज क्रॉस सेक्शन ऑफ पीपल एंड यू विल बी इन अ पोजिशन टू हेल्प. सो ये बात समझ के आए यहाँ, पहली बात तो कि हम यही करना चाहते हैं लाइफ. आपका एम जो है, गोल सेटिंग जैसे कहते हैं, तो गोल सेटिंग सबसे पहले होनी चाहिए. और गोल सेटिंग जो है वो कैसे होती है, मैं जब मेरे फादर स्टेट सिविल सर्विस में थे तो जब बच्चा था तब से मेरे को बोला, उन्होंने अंग्रेज़ ICS के साथ काम किया, उनका एक ड्रीम था कि मेरा बच्चा जो है एक वो ऐसे ही ICS बने. उस समय ICS तो नहीं, IAS बने. तो मेरे को बचपन से बोल दिया गया, वो रोल मॉडल थे, मेरा गोल सेट हो गया. और गोल सेट होने के बाद मेरे को कुछ दूसरा विचार कभी आया नहीं. अगर मैं नहीं आता IAS में तो मुझे नहीं मालूम मैं क्या करता होता, शायद हिरेन के यहाँ कोई लेक्चरर हो जाता या ऐसा कुछ करता और पढ़ाया करते लोग. हालांकि आप जब तैयारी करते हो परीक्षा की, तो तैयारी करके यू आर अ वेरी रिच पर्सन, वेदर यू सक्सीड और यू डोंट सक्सीड, बट द फैक्ट दैट यू हैव प्रिपेयर्ड फॉर द एग्जाम मेक्स यू सो मच बेटर अ पर्सन दैट वेर एवर यू आर इरिस्पेक्टिव ऑफ whether you've succeeded or not, you are a far better person in terms of your knowledge, in terms of your perspective of life and world. तो इसमें फ़ायदा ही फ़ायदा है. पर आपका गोल जो है वो बिल्कुल ऐसा होना चाहिए जैसे कि अर्जुन का मछली की आँख के ऊपर, उसमें कुछ और दिखाई नहीं देना चाहिए. अभी 3-4 रोज पहले माननीय वड़ा प्रधान श्री ने कुछ एग्ज़ाम में बैठने वाले बच्चों के साथ बात की, बहुत इंटरेस्टिंग बात थी, सबको सुनना चाहिए था. उसकी एक बात जो मुझे समझ में आई अच्छी, वो यह था कि आपका IQ तो होता है लेकिन EQ भी होना चाहिए. EQ माने इमोशनल कोशेंट. इमोशनल कोशेंट माने जब आप गोल सेटिंग आपकी है तो यू हैव टू प्रिपेयर योरसेल्फ एज अ पर्सन फॉर अचीविंग दैट गोल. अब उसके लिए अगर आपका गोल हिल रहा है, मान लीजिए ऐसे अगर आपकी गोल पोस्ट हिल रही है तो आप फुटबॉल को डाल सकते हैं उसके अंदर. अगर आपका गोल ही पक्का नहीं है तो आप नहीं पहुंच सकते, इतना निश्चित है. योर गोल हैज़ टू बी फर्म, क्लियर एंड अनएम्बिगुअस. अनएम्बिगुअस मीन्स कि अगर आप ये कर रहे हो तो आप कुछ और नहीं कर रहे हो, कोई अखतरा नहीं, कोई प्रूव करने की वो फितरत नहीं कि मैं ये प्रूव करके छोड़ दूँ. ये सब चीज़ों से आप गोल तक पहुँचने में अपने को थोड़ा सा वीक कर रहे हो. सो आई वुड से जो भी यहाँ आ रहे हैं उन्होंने अच्छी तरह समझ लिया कि सरकारी नौकरी का क्या लाभ है, सरकारी नौकरी से तुम्हारे व्यक्तित्व का क्या विकास होगा, कितना विकास होगा आपका. सोसाइटी में कोऑर्डिनेट्स हैं, पालनपुर के भाई साहब ने बात करी, तो माइनस द स्कूल टाइमिंग, तो वो आपकी क्या पर्सनालिटी या क्या कैपेसिटी डेवलप होनी है उसके बारे में आप कंप्लीटली कन्विंस हो गए. जब उसके बाद आपने अपना गोल सेट किया कि मेरे को डिप्टी कलेक्टर की परीक्षा में, गुजरात एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस की परीक्षा में बैठना. अब ये गोल जितना जिसका मक्कम है, देखिए IAS की परीक्षा में 10 लाख लोग बैठते हैं लेकिन रियल कंपटीशन सिर्फ 4000 लोगों में होता है. वो कौन होते हैं 4000? वो 4000 वो लोग होते हैं जिनका गोल एब्सोल्युटली
फर्म है कि मेरे को आईएएस बनना है, गोल स्पॉट होता है, क्लियर होता है, मेजरेबल, मुझे इस साल तक बन जाना है, अचीवेबल होता है। तो ये जितने लोग का गोल बिल्कुल मक्कम होता है, बिल्कुल हिलता नहीं है, उतने ही लोगों के बीच में कंपटीशन है, बाकी लोग कंपटीशन में है ही नहीं। द रेस्ट ऑफ द पीपल आर नॉट देयर इन कंपटीशन एट ऑल, दोज हु डोंट हैव वेरी वेरी फर्म गोल। सो वन थिंग इज गोल सेटिंग, एंड वंस यू डन योर गोल सेटिंग, देन कम्स द क्वेश्चन ऑफ योर इमोशनल कोशेंट। यू हैव टू प्रिपेयर योर सेल्फ एज अ पर्सन। प्रिपेयर योर सेल्फ एज अ पर्सन का मतलब ये है कि आप पहले तो रोल मॉडल की बात करी मैंने, कोई रोल मॉडल आजकल अगर किसी के आसपास नहीं है तो बहुत कुछ, बहुत सी ऑटोबायोग्राफीज हैं जो ऑफिसर्स ने लिखी हैं, या बहुत से केस स्टडीज हैं, बहुत से आप लोग देख सकते हैं, बट देयर हैव टू बी, इट विल बी अ गुड आइडिया टू हैव अ रोल मॉडल, और उसके बाद आपको अपने गोल के लिए पैशन क्रिएट करना है। पैशन माने कि आपको जुनून आ जाए कि मुझे ये करना है। देखिए कॉम्पिटिशन जो है छोटा होता जा रहा है, पहले तो जिनका गोल नहीं है उनसे आपका कॉम्पिटिशन ही नहीं है, दे आर लेफ्ट बिहाइंड इन द कॉम्पिटिशन, दे आर नॉट देयर। सो गोल आपने सेट किया, उसके बाद आप पैशनेट होइए अपने गोल के लिए। पैशनेट माने कि आपको लगे कि ज़िंदगी में अगर कुछ करना है तो ये करके छूटना है, और मेरे को और कुछ नहीं, यही देखना। सो दैट इज़ द फर्स्ट स्टेप ऑफ प्रिपेयरिंग योर ओन सेल्फ फॉर द बैटल दैट यू आर एंटरिंग इन टू। यू हैव टू बी एब्सोल्युटली पैशनेट अबाउट इट। मैंने सोचा ही नहीं, मैंने ट्वेल्थ किया उसके बाद ना मेडिसिन का कोई कॉम्पिटिशन में बैठा, ना इंजीनियरिंग के। आई वेंट टू डू माई BSc, आई कुड हैव बिकम एन इंजीनियर एंड गॉट इन टू द IAS, आई कुड हैव बिकम अ डॉक्टर एंड गॉट इन टू द IAS। आई हैड बैचमेट्स इवन इन दैट ईयर, वो डॉक्टर्स, IIM ग्रेजुएट्स, आई हैड 4 पर्सन फ्रॉम IIM अहमदाबाद, I had good doctors from All India Institute, engineers countless from IITs also, who became IAS later. But मेरा ऐसा कुछ नहीं था, मेरे बिल्कुल सीधा था कि BSc करूँगा। उस ज़माने में ऐसा होता था कि जो brightest होते थे वो physics में जाते थे, तो मैं physics में चला गया। और हालांकि physics में जाने के बाद मेरी उम्र कम थी, exam के लिए 2 साल कम थे, तो मैं इलाहाबाद यूनिवर्सिटी जाके PhD ज्वाइन किया, और वहाँ मुझे ये सब फिज़िक्स वगैरह छोड़ के MA पॉलिटिकल साइंस ज्वाइन करने का था, बिकॉज एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम MA पॉलिटिकल साइंस इन इलाहाबाद यूनिवर्सिटी यूज़ टू बी द ब्रीडिंग ग्राउंड फॉर द IAS। उस समय IAS में बहुत लोग या तो सेंट स्टीफन्स दिल्ली से आते थे, डी स्कूल से आते थे, लॉयला कॉलेज मद्रास से आते थे, या फिर इलाहाबाद यूनिवर्सिटी के मेयर हॉस्टल से और MA पॉलिटिकल साइंस के कोर्स से आते थे। सो मैंने तय कर लिया था लाइफ का सब चीज़ें छोड़ छाड़ के कि मैं सीधे MA पॉलिटिकल साइंस में ज्वाइन करके सिर्फ IAS में बैठूँ। एकदम सिंगुलर, अनडिवाइडेड, अनएम्बिगुअस, ओनली वन गोल। उम्र नहीं थी, 18.5 साल में MSc कर लिया, 21 साल की उम्र होती है, 2.5 साल बैठना था, 2.5 साल में फिजिक्स भूल गया था। पहले अटेम्प्ट में जब फिजिक्स केमिस्ट्री में किया और वो 74 का एग्ज़ाम था, उसमें फिजिक्स का पेपर उस समय एक DS कोठारी कमीशन होता था, तो ये मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होते नहीं थे, देखे भी नहीं थे किसी ने। हम लोगों ने फिजिक्स में बर्कले यूनिवर्सिटी की कोई सीरीज़ में MCQ किया था कभी, हिंदुस्तान में उस समय MCQ का खाली एक IIM अहमदाबाद का एग्ज़ाम होता था, तो आता ही नहीं था MCQ। और हमारा फिजिक्स का क्वेश्चन सडनली विदाउट एनी इंटीमेशन, छोटे से एक पेपर से बदल के पूरी बुकलेट MCQ की उन्होंने दे दी। तो सबके लोग, जितने लोग नर्वस एनर्जी जिनकी थोड़ी सी थी ज़्यादा, वो लोग थोड़ा सा उसमें घबरा गए। फिर मैंने अपने सारे सब्जेक्ट बदल दिए, इंडियन हिस्ट्री, इंटरनेशनल लॉ, यूरोपियन हिस्ट्री, इंटरनेशनल रिलेशंस और ग्रेट मुगल। सो ज़माने में IAS में 2 हायर पेपर्स होते थे, 3 लोअर होते। अब देखिए मैंने ये कभी पढ़े नहीं, जैसे मैंने गुजराती लैंग्वेज कभी नहीं पढ़ी, कोई क्लास में गुजराती लैंग्वेज की कभी बैठा नहीं। 1980 से पहले मुझे गुजराती की कक्कावारी भी नहीं आती थी, सब अखबार उखबार पढ़ के सीखी है जितनी सीखी है। सो वॉट एवर, सब्जेक्ट बदल दिया, सब कुछ कर दिया, बट ये नहीं सोचा कि कुछ और काम कर लूँ, बैठना है एग्ज़ाम। सो अनडिवाइडेड, अनएम्बिगुअस, सिंगल माइंडेड अप्रोच टुवर्ड्स दैट, एंड देन बिकमिंग पैशनेट अबाउट इट कि मुझे तो ये करना है, अगर जीना है तो ये करना है, और ये करके ही मैं रहूँगा,
और मुझे समाज में इस तरह से खड़ा होना है. यू स्टार्ट ड्रीमिंग ऑफ बीइंग अ डेप्टी कलेक्टर, अ कलेक्टर. यू ड्रीम ऑफ दैट, यू सी योरसेल्फ एज अ कलेक्टर. तुम कलेक्टर को देखो तो तुम्हें लगे कल को मैं यहाँ पे होने वाला हूँ. और तुम्हारे अंदर देर शुड बी अ फायर इन योर बेली, जिसे बोलते हैं, पेट में आग होनी चाहिए कि मैं ये होऊंगा. तो ये जो है, ये चीज़ें, दीज आर दी थिंग्स विच आर गोइंग टू टेक यू टू दी रियल क्रेडल ऑफ कॉम्पिटिशन, रियल सेंटर ऑफ कॉम्पिटिशन. बाकी सब लोग बाहर रह जाएंगे, जिसके पेट में आग है, जिसका पैशनेट है इस बारे में. गोल सेटिंग एंड देन प्रिपेयरिंग योर सेल्फ फॉर दिस एंड देन डेवलपिंग फायर इन योर बैली फॉर रीचिंग देयर. वो जब हो जाता है डिटर्मिनेशन, वंस यू आर डिटर्मिंड, यू आर 50%, यू ऑलरेडी कंप्लीटेड ऑफ योर सक्सेस. यू रीच 50% एज, क्योंकि तुमने बाकी सब लोगों को पीछे छोड़ दिया. जो थोड़ा भी हिला अपने डिटर्मिनेशन से, वो कहीं नहीं पहुंच पाएगा. ऐसे चलते फिरते, हंसते खेलते, इधर का काम करते, उधर का काम करते, मोबाइल पे व्हाट्सएपिंग करते. उसके बाद नेक्स्ट स्टेज जो होती है ईक्यू की, वो ये होती है कि आप सब कुछ बाकी दुनिया को भूल जाते हैं. यू ओनली नो योर सेल्फ एंड दिस टास्क. ये बात हुई वो वाली कि अर्जुन से पूछा उन्होंने कि तुम्हें क्या दिख रहा है, तो उन्होंने बोला कि मेरे को खाली मछली की आँख दिख रही है और कुछ नहीं दिख रहा. सो यू हैव टू रीच दैट स्टेज जब तुमको सिर्फ मछली की आँख दिखे, मछली नहीं दिखे, जहाँ तुम्हें तीर मारना. When you isolate yourself from the outer world and you are pursuing this objective with complete passion and fire in your belly, you have already reached 60% of your success. So this is what I wanted to tell you, कि अगर यहाँ आए हो तो पहली बात अपना गोल मक्कम कर लो. गोल मक्कम करने के बाद रोल मॉडल्स देखो, उसके बाद यू बिकम पैशनेट अबाउट इट. यू चेक योर सेल्फ, एम आई पैशनेट अबाउट इट. अगर तुमको लगे पैशनेट नहीं हो तो छोड़ दो, चले जाओ. पैशनेट नहीं हो इसके बारे में तो मैं आधा मन है ये कर लूँ और आधा मन है कि कुछ और भी कर सकता हूँ, तो छोड़ दो. तो फिर नहीं रुको. मैं 10 लोग लूँ लेकिन वो 10 लोग ये सारी परीक्षा में से पास होके आएंगे, देन आई विल गारंटी कि 10 के 10 जो है वो पास हो जाएंगे. आप सब में से मान लीजिए मैं सिलेक्ट करते करते 5 या 6 या 7 लोग ले लूँ यही इंटरव्यू करके, तो आई वुड कम टू नो कि ये 7 लोग आ जाने वाले, पता लग जाए. उन्होंने बताया ना 45 साल जब रहते हैं पब्लिक लाइफ में तो कोई 2-4 मिनट बात करता है तो अपने को तो पता लग जाता है अंदर बाहर का. कोई भी इंटरव्यू बोर्ड में बोले बैठेगा ना तो ही नो यू इनसाइड आउट इन फर्स्ट 3 मिनट्स ऑफ योर टॉकिंग. इन्होंने एक बात करी ऑनेस्टी की, बड़ी ज़रूरी चीज़ है वो. आप बोलिए जो आपको लगता है, कुछ चीज़ बना के ना बोलिए. जो लगता है वो बोलेंगे, अप्रिशिएट होगा. वो सब चीज़ें आएंगी वैन यू हैव दीज एलिमेंट्स इन यू, वेर यू हैव अ गोल, यू हैव डिटर्मिनेशन फॉर द गोल, यू आर पैशनेट अबाउट इट, यू हैव फायर इन योर बेली, एंड देन वंस यू आर देयर यू वुड मूव ऑटोमेटिकली. उसके बाद का काम तो इनका है, हाउ टू स्ट्रेटेजाइज एंड प्लान योर स्टडी. स्ट्रेटेजी ज़रूरी है. मान लीजिए कि आपने कोई सब्जेक्ट लिया, हिस्ट्री ली, और आप बैठ गए उसमें रिसर्च कर रहे हैं, और आपको कोई एक सब्जेक्ट अच्छा लगा और आप उसमें रिसर्च करने बैठ गए, तो आप कंपटीशन के लिए तैयार नहीं हो रहे हैं, फिर आप पीएचडी के लिए तैयार हो रहे हैं. यू शुड नो एज अ पार्ट ऑफ योर स्ट्रेटेजी दैट यू आर अपियरिंग फॉर अ कॉम्पिटिशन वेयर यू हैव टू राइट अ पेपर. मैंने कभी ज़िंदगी में यूरोपियन हिस्ट्री पढ़ी नहीं, सिर्फ शायद 3 महीने यूरोपियन हिस्ट्री पढ़ी ज़िंदगी भर में, और वही यूरोपियन हिस्ट्री में अच्छे मार्क्स लेके मैं आईएएस में आ गया. कैसे? मैंने पेपर देखा उसमें एक कंपलसरी क्वेश्चन होता था मैप का. जैसे मान लीजिए कि नेपोलियन की वॉर्स है तो नेपोलियन की वॉर्स का एक मैप आ जाएगा. तो मैंने देखा कि इसमें मैप में पूरी यूरोपियन हिस्ट्री में फर्स्ट वर्ल्ड वॉर और नेपोलियन में से एक ज़रूर आता है. तो मैंने फर्स्ट वर्ल्ड वॉर और नेपोलियन को जम के रगड़ दिया, पढ़ लिया बढ़िया. उसी तरह से फर्स्ट वर्ल्ड वॉर नेपोलियन में 1-2 क्वेश्चन और मिलते थे. तो इस तरह से स्ट्रेटेजाइज किया, बाकी को कम, इसको बिल्कुल पक्का किया, और उसके बाद
अपने स्ट्रेटेजी के हिसाब से मिल गए पेपर्स क्वेश्चंस। कई बार इसमें गड़बड़ हुआ, जैसे फिजिक्स में गड़बड़ हुई थी वैसे हो जाती है, लेकिन नॉर्मली जो भी होगी कुछ ना कुछ स्ट्रेटेजी चाहिए। और उसमें कितने डेप्थ तक जाना है उसका आपको एग्जांपल दूं कि मुझे मालूम था कि हायर मुगल्स में कि मिनिएचर पेंटिंग ऑफ इंडिया पे एक क्वेश्चन अब की बार आना है। वो मैंने अपने जजमेंट से कंक्लूड किया कि अब की बार मिनिएचर पेंटिंग के ऊपर क्वेश्चन आएगा ही आएगा। तो मैंने मिनिएचर पेंटिंग को खूब जम के चारों तरफ से मोनोग्राफ्स वगैरह के थ्रू पढ़ लिया। क्वेश्चन आया, व्हाट वर द रीजंस फॉर द डिक्लाइन ऑफ मिनिएचर पेंटिंग्स। अब आप जब मिनिएचर पेंटिंग पढ़ रहे हो तो डिक्लाइन हुआ उसके ऊपर कोई ग्रंथ की कोई मोनोग्राफ नहीं पढ़ पाते आप, उसकी ग्रोथ कैसे हुई, कौन कौन लोग थे उस मिनिएचर पेंटिंग के डेवलपमेंट के लिए रिस्पॉन्सिबल, मिनिएचर पेंटिंग के फैसेट्स क्या हैं, एलिमेंट्स क्या हैं, कौन कौन आर्टिस्ट को किस तरह से प्रमोट किया। लेकिन अब कब वो जहांगीर के बाद मर गई, उसकी मरण यात्रा जो है वो पढ़ना रह गई, तो वो क्वेश्चन ही छोड़ दिया। जो क्वेश्चन एक एक क्वेश्चन जो है आप स्ट्रेटेजी के बेसिस पे कहते हैं, अच्छा चलो मैं मुझे पांच करने हैं, एक कंपलसरी हो गया, चार करने हैं, चार जो कर रहे हैं उसके लिए मैं 12 क्वेश्चन तैयार करूँगा, चार के लिए मैंने 12 तैयार कर लिए स्ट्रेटेजी के हिसाब से। तो उसमें देखा कि ये वाला मेरा 80% प्रोबेबिलिटी थी आएगा और आया, लेकिन वो एस्पेक्ट आया जो एस्पेक्ट मैंने पढ़ा नहीं था वो मैंने छोड़ दिया। दैट्स अनदर थिंग दैट यू विल बी टोल्ड कि जो सवाल पूछते हैं कम से कम यूपीएससी में वो ऐसे सीधा पे सवाल नहीं पूछते। उस कोई भी जो विषय होता है उसकी कोई पर्टिकुलर डिमेंशन पे आपका पर्सनल क्रिटिकल एनालिसिस मांगते हैं। अगर आप रट्टा मार के गए और आपने कोट कर दिया इसको उसको उसको, उसमें मार्क्स नहीं मिलते। दे वॉन्ट टू सी हाउ ओरिजिनली यू थिंक ऑन दैट सब्जेक्ट एंड यू राइट योर ओन ओरिजिनैलिटी। तो जो पूछा है उतना ही देना है जवाब, और वो भी अपना जितना ओरिजिनल एनालिसिस है वो देना है। तो ये एक ये सब दीज आर ऑल द पार्ट्स ऑफ स्ट्रेटेजी, हाउ यू स्ट्रेटेजाइज योर स्टडी। और उसके बाद बहुत से लोग पूछते हैं कितना घंटे पढ़ते हो, कोई बोलेगा 12 घंटे। 12 घंटे कोई, इट्स नॉट फीजिबल, इट्स नॉट पॉसिबल, 12 घंटे कोई नहीं पढ़ सकता। तो अगर आप देखिए गलत प्लानिंग करके पढ़ रहे हैं तो आप बहुत सा कचरा पढ़ते रहेंगे 12 घंटे तक, और आपके दिमाग में कुछ जाएगा नहीं। बिकॉज आप अगर 12 घंटे पढ़ेंगे तो आपका दिमाग थक जाएगा, तो उसका जो इंटरनलाइजेशन और इंजेशन है वो उतना ही कम हो जाता है। सो दैट्स व्हाई आई एम सेइंग दिस इज टू इम्प्रेस अपॉन यू द नीड ऑफ स्ट्रेटेजाइजिंग प्लानिंग। व्यू रचना जो है आपको अपनी वो बहुत अच्छे से करनी है, और वो व्यू रचना के हिसाब से उसके बाद आपको अपनी प्लानिंग करनी है पढ़ाई की। और प्लानिंग जो है इट हैज़ टू बी अ डे टू डे प्लानिंग। ये मैं जानता हूँ बहुत पुरानी बात है, लेकिन उस समय में कि मैं इस दिन, जैसे आपका 3 सब्जेक्ट्स हैं, किस दिन आप कौन से सब्जेक्ट पढ़ोगे, कि कौन सा माइलस्टोन उसका अचीव कर लोगे, उसके आपने माइलस्टोन्स कर दिए, और माइलस्टोन में आज इस तारीख तक मुझे ये वाला पढ़ के ख़त्म कर देना है, और उसके बाद मैं उसके क्वेश्चन पेपर्स या जो भी आपका है वो सब सॉल्व करने के लिए आखिरी में 2 घंटे रखोगे कि 2 घंटे मैं उसको सॉल्व करूँगा, मतलब आई विल एग्जामिन माई सेल्फ कि वेदर आई हैव स्टडीड प्रॉपरली या नॉट। दैट हैज़ टू बी अ डे टू डे प्लान। और वो डे टू डे प्लानिंग जो है उसमें यू हैव टू राइट नोट्स। मेरी उस समय की किताबें अभी भी रखी जिसमें कि किताब के मार्जिन पे मैं पूरे पैराग्राफ का एक पॉइंट, सो यू लर्न द आर्ट ऑफ समराइजिंग ऑल्सो, वो एक पॉइंट बनाया और ऐसे लिख दिया आड़ा। और एग्ज़ाम के दिन मैं बस इतनी किताब खोलता था, वो आड़े पॉइंट्स पढ़ के जाता था, सिर्फ मार्जिन वाले जो पॉइंट्स हैं पूरी किताब नहीं खोलता था, क्योंकि वो आड़े पॉइंट्स लिख रखे हैं। सारे पैराग्राफ्स आपको रिवाइव हो जाएंगे आपकी मेमोरी में। और उसके बाद एग्ज़ाम से 4 घंटे पहले, मतलब रात को पढ़ना छोड़ दिया, सब किताबों को बंद कर दिया, सबके ऊपर नमस्कार किया, उसके बाद अब कुछ ना सोच रहा उस बारे में ना उसके, यू नो, रिलैक्सिंग योर माइंड जस्ट बिफोर द एग्ज़ाम। अगर कुछ लड़कियां होती थी जो ज़रा ज़्यादा घोटा लगाती रहती थी एग्ज़ामिनेशन हॉल में जाते जाते, तो मैं बोलता था कि देखो अब तो अपने माइंड को कन्फ्यूज़ कर रहा, यू लुक एट अ मूवी ऑन योर लैपटॉप, यू डू समथिंग टू अनवाइंड योर माइंड जस्ट बिफोर द एग्ज़ाम। उससे क्या होता है कि आपका जो रिट्रीवल है
रिट्रीवल बहुत गहरा हो जाता है। आप बहुत पहले तक की बात याद रखेंगे, अगर आप एग्ज़ाम हॉल में घुसने से 10-12 घंटे पहले उस विषय के बारे में सोचना छोड़ दीजिए, बंद कर दीजिए। दैट्स ऑल्सो वन ऑफ द वेरी इंपॉर्टेंट मेथड्स दैट आई वुड सजेस्ट, कि माइंड को जितना आप रिलैक्स करेंगे उतना रिट्रीवल आपका मेमोरी का ऐसा होगा कि 10 साल पहले की बात भी आपको याद आ जाएगी। हैव ट्रस्ट इन योर ब्रेन। लोगों को सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये होती है कि जो उन्होंने पढ़ा है वो सोचते हैं याद कैसे रहेगा, तो उनको लगता है कि भूल जाएंगे, तो उसको ही पढ़ते रहते बार बार, अननेसरीली ब्रेन को टैक्स करते हैं। आपका ब्रेन जो है बहुत विशाल है, आपकी उम्र में तो बहुत काफ़ी एक्टिव होता है, आपने एक बार कोई चीज़ पढ़ी है वो सब याद आएगी आपको, प्रोवाइडेड योर ब्रेन इज़ रिलैक्स्ड, यू आर नॉट नर्वस, यू आर नॉट टेंस, एंड योर राइटिंग इज अ वेरी वेरी ईजी योगीज माइंड, यू विल रिकॉल एवरीथिंग। मेमोरी इज़ नॉट अ प्रॉब्लम। What is needed in the examination hall is your capacity to analyze and write objectively. So ये सब है strategy, planning and note taking. आप लिखिए हाथ से खूब, जो जो पढ़े वो लिखते रहिए, लिखते रहिए। लिखना throughout बगैर लिखे कुछ मत पढ़िए, जो पढ़ रहे हो उसको नोट करते जाओ, उसके पॉइंट्स बनाते जाओ, कंसाइज करते जाओ। Now these are some of the things which are all going to be there, but I think at this stage today, what is most important is that you do your goal setting, you be unambiguous about your goal, you develop a fire in your belly for this, and then take it, you will all succeed. So I take this opportunity to congratulate all those who have already succeeded, like Mr. Magula, I think there are many others. Kaun kaun hai yahan jo already deputy collectors hai? Sir, abhi iske baad inke naam. Acha. So I wish to congratulate them. They are in for a very, very exciting future. I can tell you that no job in the world, they say no job in the world is enriching a person as much as a civil servant in India does. And having spent 40 years in this, I can tell you that you are a different person altogether, having done these jobs. Duniya mein itna satisfying job दुनिया में किसी कंट्री में किसी जगह पे नहीं है जितना कि हिंदुस्तान में सिविल सर्वेंट का है। सो यू आर इन फॉर अ वेरी वेरी एक्साइटिंग एंड अ ब्राइट करियर। थैंक यू वेरी मच।